Help me for 100K subscriber. Help me for 100K subscriber. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है टेक्निकल चैनल। दोस्तों मेरे सामने है यहाँ पर कैनन का प्रिंटर, कैनन का इमेज क्लास EMF 221D मॉडल का प्रिंटर है। ठीक है, तो इसमें क्या प्रॉब्लम है मैं देखता हूँ और इस प्रॉब्लम को हम किस तरह से सॉल्व करते हैं हम आपको दिखाते हैं। ठीक है, इसमें क्या प्रॉब्लम है, एक बार मैं पावर को लगा करता हूँ। यहाँ पे पावर लगाता हूँ मैं। देखिए पावर को लगा देता हूँ और पावर लगाने के बाद यहाँ पर मैं पावर को लगा दिए और पावर लगाने के बाद यहाँ पर मैं ऑन करता हूँ। इस तरह से यहाँ पर आवाज़ दे रहा है, यहाँ पर ज़्यादा से यहाँ पर इरिटेट वाला साउंड दे रहा है और इस साउंड से हम यहाँ पर अच्छे नहीं लग रहा है। ठीक है, और इस तरह का साउंड आ रहा है तो यहाँ पर हम देखेंगे इसका यहाँ पर ये गियर है, यहाँ पर ये मूव होता है कि नहीं हम देखेंगे। और इस तरह से जोर जोर से यहाँ पर साउंड यहाँ पर दे रहा है। तो हम यहाँ पर फर्स्ट में यहाँ पर देखेंगे कि गियर वाला साइड को ओपन करेंगे। ये देखिए इस साइड हमारा गियर वाला साइड है और इस साइड में हम ओपन करेंगे। ये देखिए ओपन खोल दिया और यहाँ पर हम देखिए गियर वाला साइड में क्या दिखाई देता है। देखिए ओपन कर दिए और ओपन होने के बाद यहाँ पर हम देखेंगे यहाँ पर क्या दिखता है। फिर से पावर करता हूँ। यहाँ पर इस तरह से प्रॉब्लम होने के बाद हम यहाँ पे हमारा जो ये मोटर है वो मूव कर रहा है, लेकिन मोटर हमारे गियर को मूव नहीं कर पा रहा है। तो इस कंडीशन में हम क्या करेंगे, यहाँ पर फर्स्ट में इसको ठीक है क्या प्रॉब्लम है यहाँ पर मोटर में, तो इस तरह का प्रॉब्लम है हम देखेंगे। यहाँ पे इस लॉक को निकाल दिया और यहाँ पे एक स्क्रू है, इसको भी मैं निकालता हूँ। ओपन करती है देखिए सारी सब कुछ निकाल दिया और यहाँ पे मैं गियर को निकालता हूँ। देखिए इसको निकाल दिया, यहाँ पर इस तरह का है हमारा। और यहाँ पर हमारा यहाँ पे क्यों मूव नहीं हो पा रहा है अच्छी तरह से, यहाँ पर हम देखेंगे। ठीक है, ये देखेंगे तो हम हमारा ये गियर घूमता है तो यहाँ पे ये मेन गियर यहाँ पर नहीं मूव हो पा रहा है। ठीक है, ये देखिए इसको मैं निकाल दिया और यहाँ पे ये देखिए यहाँ पर हमारा प्रॉब्लम कहाँ पे है कि ये वाला गियर है, ये वाला यहाँ पर ख़त्म हो चुका है। इसका जो दिखा देता हूँ अभी यहाँ पे ये देखिए ये वाला गियर है। ये देखिए यहाँ पर प्रॉब्लम कहाँ पे है, ये देखिए इसका ये जो गियर है ये देखिए पूरी तरह से यहाँ पर ख़त्म हो चुका है। ये देखिए इसका जो गियर है, गियर का ये भाग है ये बिल्कुल यहाँ पर ख़त्म हो चुका है।
ठीक है। इसका जो गियर है सब कुछ खत्म है। तो इस गियर के वजह से हमारा यहाँ पर जो इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है, ये प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है। तो इस कंडीशन में हम क्या करेंगे कि इसको रिप्लेस करेंगे। इसको रिप्लेस करने के बाद हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। एक बार मैं ये ढूंढता हूँ मेरे पास है कि नहीं है। तो ये होगा तो हम इसको रिप्लेस कर देंगे, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको रिप्लेस करके डालेंगे तो यहाँ पर क्या प्रॉब्लम दिखाता है और यहाँ पर आगे का प्रॉब्लम क्या है वो भी देखेंगे। यहाँ पर ये वाला गियर जो ये मोटर वाला गियर है, ठीक है, लेकिन इसी का गियर में प्रॉब्लम है। ये देखिए ये बर्बाद हो चुका है, इसका जितने भी गियर से सब टूट चुका है, तो इसकी वजह से ये हो रहा है, ठीक है। और ये बेल्ट है, ये बेल्ट भी सही है अभी, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। हम इसी बेल्ट से चलाएंगे अभी, ठीक है। मैं पहले ढूंढता हूँ, उसके बाद यहाँ पर हम करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर ये देखिए हमारा जो ये वाला ये गियर है, ये देखिए इस तरह से यहाँ पर ख़त्म हो चुका है। तो ये हम पुरानी प्रिंटर से निकाला है ये गियर, ठीक है। तो इस गियर हम अब डालेंगे, ठीक है। ये देखिए, और इस गियर यहाँ पर देखिए, इसका ये हिस्सा देखिए यहाँ पर कितना डिफरेंस है। तो अब ये ख़त्म हो चुका है इसका, ठीक है। और ये देखिए हम इसको लगा दिया, ठीक है। इसी गियर के वजह से यहाँ पर प्रॉब्लम आ रहा था, तो हम इसी गियर को लगाएंगे, ठीक है। ये देखिए इसको लगा दिए, और जिसका जहाँ पे अपना जगह है हम उसी जगह में लगाएंगे। और उससे पहले हम ये वाला देखिए, ये बेल्ट देखिए, इसको भी लगाएंगे। और ये बेल्ट देखने से ठीक दिख रहा है, लेकिन फिर भी इस बेल्ट को भी मैं देखता हूँ। और बेल्ट को भी ये वाला लगा दिया, ठीक है। बेल्ट भी हम दूसरे डालेंगे, और यहाँ पर देखेंगे हम। ये देखिए बेल भी मैंने लगा दिया, बेल भी दूसरे लगाए, बेल भी चेंज कर दिया मैंने। और ये तो एक गियर है, और हम इसको सभी को लगाते हैं। देखिए इसको लगाते हैं। सभी गियर को अपने अपने जगह पे मैंने लगा दिया। और इसको सबको लगाने के बाद यहाँ पर हम ये स्प्रिंग है और ये स्प्रिंग है, इसको भी ध्यान में रखना होगा, ठीक है। ये जब गिर जाएगा, ये जब गिर जाएगा तो यहाँ पर हमारा काम भी फिर से नहीं होगा, ठीक है। इसीलिए ये यहाँ पर सब कुछ है। तो अब हम इसको अच्छी तरह से लगाएंगे।
ये देखिए इस तरह से मैं इसको लगा रहा हूँ। ये देखिए इस तरह से इसको लगा दिया मैंने। और यहाँ पे इसको लगाने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे जितने भी स्क्रू है सबको लगाएंगे। एक स्क्रू ये है, इसको भी लगा दिया। और यह है दूसरा स्क्रू, और यहाँ पे ये देखिए ये रहा। और एक और ये है, और एक और ये है। देखिए इतने लगा दिया। और यहाँ पर ये है लॉक, यहाँ पे देखिए सुई लगा दिए। और सेकंड ये है, देखिए दोनों लगा दिए। और इतने ही लगाने के बाद यहाँ पर मैं पावर ऑन करता हूँ। यहाँ पर क्या दिखाता है देखिए, ये देखिए इतने ही होने के बाद यहाँ पर मैं पावर ऑन कर दिया। देखिए यहाँ पर पावर यहाँ पर, ये देखिए अच्छी साउंड में हमारा प्रिंटर यहाँ पर रन हो चुका है यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर हमारा प्रिंटर क्या दिखाता है, रेडी दिखाता है कि नहीं दिखाता है। देखिए यहाँ पर रेडी दिखा दिया। अब हम इसको करेंगे, यहाँ पर एक कॉपी करते हैं। कॉपी करने के बाद यहाँ पर इस तरह का जवाब डालता हूँ, और कॉपी किस तरह से करता है, ठीक है। और प्रॉब्लम क्या है हम देखेंगे। पेपर ढूंढता है, पेपर भी मिल चुका है हमें। और स्टार्ट दबाता हूँ, ये देखिए यहाँ पर जो हमारा प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो चुका है। और इस तरह से पिन यहाँ पर निकल चुका है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतनी, हम नेक्स्ट वीडियो कुछ मिलेंगे। यहाँ पर जो प्रॉब्लम था हम सॉल्व करके आपको दिखा दिया। और दिखाने के बाद यहाँ पर हमारा प्रॉब्लम सॉल्व भी हो चुका है। और यहाँ पर क्या प्रॉब्लम था वो भी हम बता दिए। और इस तरह से आपका प्रिंटर में जब प्रॉब्लम आएगा तो आपको इस तरह से सॉल्व करना होगा दोस्तों, ठीक है। थैंक यू, हम नेक्स्ट वीडियो से मिलेंगे। और हमारा वीडियो अच्छी लगी तो आप लाइक कर देना, शेयर भी कर देना, और सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है।